आज पानी में भी बीटा सॉल्ट ट्रीटमेंट करवाया काफ़ी। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है सब दोस्त ठीक ठाक होंगे और अपने अच्छे अच्छे काम में मसरूफ़ होंगे। आज सुबह सुबह जागने बर्ड्स की खुराक बनाते हैं, सॉफ्ट फूड, और आज दिन की रूटीन आप दोस्तों में दिखाते हैं क्या है क्या नहीं है। ठीक है, चलें चलते हैं, बर्ड्स का सुबह की डाइट तैयार करते हैं जी। तो ये बन गई है परिंदों की सुबह की खुराक। इसमें ये डाल दिए ग्रेड, ये मेरी दूसरी वीडियो में मैंने आपको दिखाई है। ठीक है, ये अभी डाल रहा है एग एंड बिस्किट। अभी इसमें एग एंड बिस्किट डाल रहे हैं जी। आज की खुराक जो है उसमें अंडा है, मुख्तलिफ़ किस्म की दालें हैं, पालक है, अच्छा कोई सेब है मेरे ख्याल से, बीच में सब्ज़ी वगैरह कोई। ये आ गई जी डी न्यूट्री का, ये डी न्यूट्री का ले जी। ठीक है, ज़रूर वाह, ये इंसेक्ट्रा प्रो है। ठीक है, ये इंसेक्ट्रा प्रो है। ये स्पर्लिना आ गई, स्पर्लिना योरबा, स्पर्लिना आ गई जी। ठीक है, ये चीज़ें यहाँ पे डालते हैं, बाकी जो मेडिसन है वो ऊपर पड़ी हैं वो वहाँ पे डालते हैं। ठीक है, चलें ऊपर चलते हैं। ये आ गई फर्टीवेट जी। अब इसमें फर्टीवेट डलेगी, वाह फर्टीवेट। बस ये फर्टीवेट डल गई है। अब इसमें बाकी प्रोबायोटिक डलेगी। ये आ गई है प्रोबायोटिक, अब इसमें ये डालनी है। चेक करें, अब इसमें कैल्सिलेक्स ज़्यादा है, चेक करें। कैल्सिलेक्स भी डाल गया है। अब जो है इसे अच्छे से मिक्स करके फिर जो है बर्ड्स के आगे सर्व किया जाएगा। इसे अच्छे से मिक्स किया जा रहा है, चेक करें माशाल्लाह। अब ये एक बेहतरीन किस्म की इनकी सुबह की खुराक तैयार होती है। दिन तो उन्हें वही ड्राई फीड लगेगी, वो इंशाल्लाह आप दोस्तों के साथ आगे चल कर शेयर करते हैं। दिन कितना चेक करें, इस टाइम ये लग रहा है। इसकी कंप्लीट वीडियो डिटेल्स सॉफ्ट फूड की मैंने बनाई हुई अपने चैनल पे, तो जिस भाई को समझ में ना आए तो वो वहाँ से जो है कंप्लीट देख सकता है। चेक करें, ये खुराक में लग रही है, चेक करें। चेक करें, आज ये पानी में जो है कि बीटासोल, आज पानी में भी बीटासोल डाल के दे रहे हैं। इसमें चेक करें, इसमें विटामिन ए, विटामिन डी, विटामिन ई, विटामिन K3, विटामिन B1, विटामिन B2, विटामिन B6, विटामिन B12, विटामिन C, फोलिक एसिड, ठीक है, कैल्शियम और नेक्टाइन एसिड पता नहीं कौन सा है। ठीक है, ये सारे इसमें जो है क्या नाम है पड़े हुए हैं। ये वेटनरी सोर्स आपको मिल जाएगा। ये बहुत अच्छा मल्टी वाइटामिन है। ये आज पानी में साथ ये यूज़ करवा रहे हैं। ठीक है, चेक करें कितना डाल रहे हैं वो भी आपको मैं दिखाता हूँ। बस
ये छोटी स्पून जो है इसके बीच में होती है वो डाल दी है इतने पानी में, तकरीबन 2.5 स्पून डाली है। ठीक है, तो ये बर्ड्स के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। पानी देखते हैं, आज बर्ड्स के आगे ये वाला पानी लगेगा। इसकी फीमेल जो थी, जो बीमार थी, वो यार एक्सपायर हो गई है। बड़े अफसोस से कहना पड़ रहा है, वो एक्सपायर हो गई है। काफ़ी उसका ट्रीटमेंट करवाया काफ़ी, लेकिन वो एक्सपायर हो गई। अब जो है ये मेल है, किसी भाई के चाहिए हुआ तो मुझे इनबॉक्स में रब्ता कर दे। बाकी सारे पिजन वगैरह तो चले गए, ख़त्म हो गए, एक ये मेल रहेगी। ठीक है, ये चेक कर, अभी पानी इसमें डाल दिया जी। ठीक है, ये सारा पानी कितना कितना डालना है, सारा एडजस्ट करना है इनमें। चेक करें, माशाल्लाह सबके आगे इक्वल पानी डाल दिया है। ये भी कंटिन्यू। ठीक है, चेक करें, माशाल्लाह। ये देखें, लाइट लगाई, पानी भी लगा दिया, खुराक भी लगा दी। चेक करें, माशाल्लाह। चलें अब बाकी पे उसके आगे जो खुराक है वो लगा देते हैं। ठीक है, ये आ गया मेरा वाइट नेक का पेड़, इसके आगे आप लग रहा है खुराक लगा दी। चेक करें, एक सेकंड है, ये खुराक भी लगी, पानी भी लगा, ये पेड़ माशाल्लाह। अभी दोस्तों दिन के बज गए तकरीबन 1:40 तो नज़र आपको शायद आ रहा है। ठीक है, इस टाइम हो गया खुराक ड्राई फ्रूट का। ठीक है, ये ड्राई फ्रूट लगेगी सारी। ठीक है, अब ड्राई फ्रूट का टाइम है, ये बात से आगे लगानी है क्योंकि अब इसका टाइम है। जो सुबह खुराक लगी है वो भी इनके आगे पड़ी है, कुछ थोड़ी बहुत। ठीक है, कुछ थोड़ी बहुत पड़ी है इनके आगे, बाकी ये खा सकें। चेक करें, तो ये थी ये आज की रूटीन। ठीक है, तो वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। वीडियो अच्छी लगी है चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को दबाएं और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अपने भाई को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।